दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये एफसी यूनिट का ब्लोअर मोटर का प्रॉब्लम है, मोटर का नहीं, ये ब्लोअर का प्रॉब्लम है। ज़्यादा आवाज़ आ रहा है, इसका बेरिंग का प्रॉब्लम है। ये देखो मोटर यहाँ पर है, हैवी है, बड़ा यूनिट है एकदम। अभी इसका एक कॉइल है, कॉइल अभी बहुत डस्ट भी है, इसको सर्विसिंग करना, पहले वो रिमूव करेंगे, इसके बाद सर्विसिंग कर लेंगे। चलो फिर रिमूव करते हैं। ब्लोअर निकालने के लिए सीलिंग कटिंग करना पड़ा, क्योंकि ब्लोअर साइज बड़ा था, उसमें आ रहा है तो सीलिंग कट करके निकालना पड़ा। शायद ब्लोअर का साइज बड़ा था, निकालने में बहुत तकलीफ हुआ, तो उस टाइम पे मैं इसलिए वीडियो नहीं बना पाया। आप देख सकते हो, जो भी मैं फ़ोटो खींचा आपको बता रहा हूँ। आप भी देख सकते हो, मैंने ब्लोअर रिमूव कर चुका हूँ। इसका अंदर का जो छर्रा है ना, छर्रा ये हो चुका है। ये देखो, आपको दिख रहा है कैसा ये हो रहा है, दिख रहा है ना कैसा अंदर बाहर कर रहा है। ठीक है, ये प्रॉब्लम था, इसलिए पूरा साउंड आता था। चलो अभी ये रिपेयर के लिए जाएगा, रिपेयर होकर आएगा तो हम उसको अभी फिक्स करेंगे। वो निकाल दे रहा, मैं वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि वहाँ पे निकालने में बिजी था। ठीक है।